السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز ناظرین آج ہم عقیدے کا جو کورس شروع کرنے جا رہے ہیں یہ اس کورس کا پہلا ایپیسوڈ ہے پہلا حصہ ہے اور آپ جانتے ہیں کہ یہ کورس ڈاکٹر شفیق الرحمن کی کتاب تجدید ایمان کی روشنی میں ہے اس کتاب کا پی ڈی ایف لنک آپ کو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی دیا جا رہا ہے اور جو لوگ ہمارے اس کورس میں جوائنڈ ہیں ان کو واٹس ایپ پر بھی اس کورس کا جو نوٹس ہیں اردو میں بھی اور رومن اردو میں بھی ان کو اویلیبل کرایا گیا ہے ڈاکٹر شفیق الرحمن کی یہ کتاب تجدید ایمان تقریباً 137 پیج پر مشتمل ہے تو ہم انشاءاللہ اس پوری کتاب کو 6 ایپیسوڈ میں کور کریں گے یہ عقیدے کی بنیادی باتوں پر بڑی بہترین کتاب ہے اور اس میں سوال و جواب کے طرز پر کوئز کے طرز پر سوال ہے جواب ہے بڑی اہم باتیں بتائی گئی ہیں تو آج ہم سب سے پہلا جو اس کتاب کا جو چیپٹر ہے توحید اور اس کے متعلقات یعنی توحید سے ریلیٹڈ جو باتیں اس پر آج انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے سب سے پہلا جو سوال ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس لیے پیدا کیا یہ بہت بڑا سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کس لیے کیا ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 کے اندر 56 کے اندر فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے محترم ناظرین اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کا حق ہمارے اوپر یہ ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں بندوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا اور سب سے اہم حق یہی ہے کہ بندے صرف اللہ کی عبادت کریں اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں آئیے اس بات کی وضاحت ایک حدیث سے دیکھتے ہیں صحیح بخاری کی 2856 اور صحیح مسلم کی 3030 نمبر کی حدیث ہے حضرت معاذ ابن جبل کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک گدھے پر پیچھے بیٹھا ہوا تھا اس گدھے کو افیر کہا جاتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے معاذ حل تدری حق اللہ علی عبادی کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق کیا ہے بندوں کے اوپر وما حق العباد علی اللہ اور اللہ کے اوپر بندوں کا حق کیا ہے میں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فإن حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا اللہ تعالیٰ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ بندے صرف اللہ کی عبادت کریں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں وہ حق العباد علی اللہ اللہ یعذب من لا یشرک من لا یشرک بہ شیئا اور بندوں کا حق اللہ کے اوپر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے وہ بندے جو اللہ کے ساتھ شرک نہ کریں ان کو اللہ تعالیٰ عذاب نہ دے تو حضرت معاذ بن جبل نے کہا کہ اللہ کے رسول کیا میں لوگوں کو اس بات کی بشارت نہ سنا دوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تبشرہم ان کو یہ بشارت مت سناؤ فیتکلوا کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اسی پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے اس حدیث سے واضح طور پر معلوم ہوا کہ توحید یہ اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا حق ہے ہمارے لیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں صرف اس کی عبادت کریں دوسرا اہم سوال یہ ہے کہ توحید کا فائدہ کیا ہے توحید سے ہمیں کیا ملے گا تو یہ بات یاد رکھیں محترم ناظرین کہ جو سچے دل سے لا الہ الا اللہ کہے گا اور اس میں شرک کی ملاوٹ نہیں کرے گا وہ یقیناً جنت میں جائے گا اس پر جہنم کی آگ حرام ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 82 میں فرمایا الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان میں انہوں نے ظلم کو نہیں ملایا یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے امن ہیں اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں اس آیت میں ظلم سے مراد شرک ہے جیسا کہ صحیح بخاری کی 32 نمبر کی اور صحیح مسلم کی 124 نمبر کی حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرماتی ہے اس کے علاوہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری کی 425 صحیح مسلم کی 33 نمبر کی حدیث ہے ان اللہ حرم علی النار من قال لا الہ الا اللہ یبتغی بذلک وجہ اللہ اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ حرام کر دی ہے اس انسان پر جو لا الہ الا اللہ کہے اور اس کے ذریعے اس کا مقصد صرف اللہ کو راضی کرنا ہو یعنی اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہے اس کے لیے جہنم کی آگ حرام ہے
तीसरा सवाल आज हमारा ये है कि तौहीद से क्या मुराद है, तौहीद का मतलब क्या है। तो ये बात याद रखें कि तौहीद का मतलब ये है कि अल्लाह ताला की ज़ात में, उसकी सिफ़ात में और उसके हुकूक़ में अल्लाह ताला को मुनफरिद, यकता और बेमिसाल मानना। अल्लाह ताला अपनी ज़ात में यकता है, मुनफरिद है, बेमिसाल है। अल्लाह ताला अपनी सिफ़ात में यकता है, मुनफरिद है, बेमिसाल है। और अल्लाह ताला के जो हुकूक़ हैं, जो इबादतें हैं, वो भी सिर्फ़ उसी के लिए जायज़ है, किसी और के लिए जायज़ नहीं। इन तमाम चीज़ों का नाम तौहीद है। फिर एक अहम सवाल ये है कि तौहीद रुबूबियत क्या होती है। तो ये बात याद रखें कि तौहीद रुबूबियत का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला कायनात की तमाम चीज़ों का पैदा करने वाला है, उनका मालिक है, उनका राजिक है और कायनात की तमाम चीज़ों का मुदब्बिर है, उसकी तदबीर करने वाला, उसको चलाने वाला है। ये जो तौहीद है, तौहीद रुबूबियत, इसको मुशरिकीन मक्का भी मानते थे। अल्लाह ताला ने सूरह यूनुस की आयत नंबर 31 के अंदर फरमाया, कुल मन यरज़ुकुकुम मिनस समाई वल अर्द अम्मन यमलिकुस समअ वल अबसार वमन युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित वयुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य वमन युदब्बिरुल अम्र फसयकूलून अल्लाह फकुल अफला तत्तकून। ऐ नबी, आप कहिए कि कौन है जो आसमान और ज़मीन से तुमको रोज़ी देता है, कौन है जो तुम्हारे कानों और तुम्हारी आँखों का मालिक है, और कौन है जो जिंदा से मुर्दों को निकालता है, और कौन है जो मुर्दे को जिंदे से निकालता है, और कौन है जो कायनात के तमाम मामलात की तदबीर करता है। फ़सयकूलूना अल्लाह, तो वो एक ही बात कहेंगे कि अल्लाह है। फ़कुल अफला तत्तकून, तो आप कह दीजिए कि क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं हो। मोहतरम नाज़रीन, एक अहम सवाल यह है कि तौहीद उलूहियत का क्या मतलब है। तो याद रखें कि तौहीद उलूहियत का मतलब है कि अल्लाह ताला ही इलाह वाहिद है, माबूद बरहक सिर्फ वही है। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 163 में फरमाया, व इलाहुकुम इलाहु वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, तुम्हारा माबूद एक है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो रहमान और रहीम है। इलाह किसको कहते हैं? इलाह का मतलब होता है वो ज़ात जो हर किस्म की इबादत की मुस्तहिक है, और उसी को मुश्किल कुशा और हाजत रवा माना जाए, और जो ला सानी हो, ला जवाल हो, और कायनात की कोई शय उससे पोशीदा ना हो, और जो हर वक्त हर जगह से लोगों की पुकार सुनता हो, जो लोगों के दिलों के हालात को जानता हो, जो हर शय पर कादिर हो, जो गनी हो, सब उसके मोहताज हो, उसको कहा जाता है इलाह। और ये इलाह अगर कोई है तो वो अल्लाह तबारक व तआला है। यही वो तौहीद है, तौहीद उलूहियत, जिसका मुशरिकीन मक्का भी इनकार करते थे और हर दौर के मुशरिकीन ने इसका इनकार किया है। मोहतरम नाज़रीन, आज के इस पहले एपिसोड का, तजदीद ईमान के अकीदे के कोर्स के पहले एपिसोड का एक बहुत अहम सवाल ये है कि तौहीद असमाओ सिफ़ात का क्या मतलब होता है। तो ये बात याद रखें कि तौहीद असमाओ सिफ़ात का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला की तमाम असमाओ सिफ़ात का इकरार किया जाए, जो अल्लाह ताला ने कुरान में ख़ुद बयान की हैं या अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीसों में बयान की है, उन तमाम सिफ़ात पर ईमान लाया जाए, उनका इकरार किया जाए। जैसे अल्लाह ताला ने सूरह निसा की, सूरह तहा की आयत नंबर 5 में फरमाया, अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी है। अब यहाँ अल्लाह ताला की एक सिफत बयान की गई, रहमान अर्श पर मुस्तवी है, तो उसकी सिफत इस्तवा अलल अर्श का इकरार किया जाए। इसी तरीके से सूरह निसा की आयत नंबर 164 नंबर की आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया, वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया। यहाँ अल्लाह ताला की सिफत कलाम का सबूत मिल रहा है, इसका इकरार किया जाए। सूरह सात की आयत नंबर 75 में अल्लाह ने फरमाया, मा मनअका अन तस्जुद लिमा खलक्तु बियदय्या, अल्लाह ने इबलीस से कहा कि तुझे किस चीज़ ने मना किया कि तू उसको सजदा करे जिसको मैंने अपने हाथों से पैदा किया। यहाँ अल्लाह ताला की सिफत यद यानी हाथ का सबूत मिला, और दो हाथ का, बेयदैया तस्निया का सेगा इस्तेमाल किया, जिससे मालूम हुआ कि अल्लाह ताला के दो हाथ हैं। तो यहाँ सिफत यद अल्लाह ताला के लिए साबित हुई, जिस पर हमारा ईमान होना चाहिए। तो ये वो सिफात हैं, ये मैंने मिसाल के तौर पे बयान किया, जिनका जिक्र कुरान में है। बाज़ वो सिफात हैं जिनका जिक्र सही हदीसों में है, जैसे सही बुखारी की 1145 और सही मुस्लिम की 758 नंबर की हदीस है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यन्ज़िलु रब्बुना तबारक व तआला कुल्ल लैलतिन इला समाई दुनिया हीन यबका सुलुसुल लैलिल आखिर, हमारा रब तबारक व तआला हर रात के आखिरी हिस्से में, जब रात का आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी होता है, तो आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है, आसमान दुनिया पर उतरता है। तो रब्बुल आलमीन के नुज़ूल
फरमाने की और उसके उतरने की सिफत इस हदीस पाक से मालूम हुई। इन तमाम सिफात पर हमारा ईमान होना चाहिए। यहाँ ये बात याद रखें कि ये जितने अल्लाह ताला के नाम हैं या अल्लाह ताला की सिफात हैं जो कुरान में और सही हदीसों में बयान किए गए हैं, ये उस कमाल को पहुँचे हुए हैं जो अल्लाह ताला की ज़ात के लायक है, और किसी मखलूक के साथ अल्लाह ताला की इन सिफात को तशबीह नहीं दिया जा सकता, क्योंकि मखलूक जो है वो खालिक की सिफात को समझने से कासिर है। जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह शूरा की आयत नंबर 11 में फरमाया, लैसा कमिस्लिही शैउन वहुवा समीउल बसीर, अल्लाह ताला के जैसी कोई शय नहीं है और अल्लाह ताला सुनने वाला है और देखने वाला है। यहाँ अल्लाह ताला ने दोनों चीज़ों का बयान कर दिया। अल्लाह की दो सिफतें भी बयान की गई, समा और बसर, अल्लाह सुनने वाला है, अल्लाह देखने वाला है, ये दोनों सिफात भी अल्लाह ताला की बयान की गई। और अल्लाह ने वाज़े कर दिया कि लैसा कमिस्लिही शय, वो तुम्हारे जैसा नहीं देखता है, वो तुम्हारे जैसा नहीं सुनता है, उसकी सिफात को तुम अपने से तशबीह नहीं दे सकते, अपनी सिफात के साथ तमसील नहीं दे सकते, मिला नहीं सकते। तो अल्लाह ताला की तमाम सिफात को हकीकत पर महमूल करते हुए, जैसा कुरान और हदीस में आया है, जो माना अरबी ज़ुबान में उसका होता है, उस हकीकी माना पर लेते हुए, बग़ैर किसी तावील के, बग़ैर कैफियत बयान किए हुए, बग़ैर किसी तातील के और बग़ैर किसी तमसील के मानना, इसका नाम है तौहीद अस्मा व सिफात। अब यहाँ कुछ मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल हुए नाज़रीन, तावील और इसी तरीके से तातील और कैफियत और तमसील, तो आइए इन अल्फाज को समझते हैं। तावील का क्या मतलब होता है? तावील का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला की जो सिफात कुरान या हदीस में बयान की गई हैं, उनका जो ज़ाहिरी माना है, जो हकीकी माना है, जो अरबी ज़ुबान में जिस माना के लिए वो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, उसके उससे फेर करके किसी दूसरे माना में इस्तेमाल करना। जैसे अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी है। अब ये कुरान से साबित है, हदीसों से साबित है। इसका माना हम ये लें कि रहमान अर्श पर गालिब आ गया, ये हम इसका तर्जमा करें तो इसको बोलेंगे तावील। और कैफियत का मतलब क्या होता है? कैफियत का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला की जो सिफात हैं उनकी कैफियत को हम नहीं बयान कर सकते, उनकी कैफियत को बयान करना जायज़ नहीं है, क्योंकि कैफियत अल्लाह ताला ही जानता है। रहमान अर्श पर मुस्तवी है, इस पर हमारा ईमान है। रहमान अर्श पर कैसे मुस्तवी है, इस कैफियत से हम नावाकिफ़ हैं। अल्लाह ताला का यद है, अल्लाह ताला का हाथ है, लेकिन वो हाथ कैसा है उसकी कैफियत जानने से हम कासिर हैं। अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नाजिल होता है, मगर उसका नुज़ूल कैसा है, उसकी कैफियत कैसी है, उसकी कैफियत हम नहीं जानते। तमसील किसको कहते हैं? तमसील का मतलब होता है कि अल्लाह ताला की सिफात को मखलूक की सिफात के जैसा करार देना। मिसाल के तौर पे ये कहना कि अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नाजिल होता है, वैसे ही उतरता है जैसे नऊज़ु बिल्लाह हम उतरते हैं, तो ये कहना गुमराही है। ये कहना कि अल्लाह ताला का हाथ है जैसे हमारा हाथ है, ये कहना गुमराही है। इसका नाम है तमसील, अल्लाह ताला की सिफात को मखलूक की सिफात के जैसा करार देना। और चौथी चीज़ है तातील, सिफात का इनकार कर देना। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला की ज़ात अर्श पर मुस्तवी है, ये कुरान और हदीस से साबित है। इसके बजाय हम ये कहें कि नहीं साहब, अल्लाह ताला की ज़ात अर्श पर मुस्तवी नहीं, अल्लाह ताला की ज़ात हर जगह मौजूद है, अल्लाह ताला की ज़ात हर जगह मौजूद है, ये अकीदा रखना ये तातील कहलाएगा, क्योंकि हमने अल्लाह ताला की सिफत इस्तवा अलल अर्श, कि वो अर्श पर मुस्तवी है, हमने इस सिफत का इनकार कर दिया। तो ये चारों चीज़ें जो हैं, यानी तावील भी हमें नहीं करनी है, कैफियत भी नहीं बयान करनी है, तमसील भी नहीं करनी है, और इसी तरीके से तातील भी नहीं करनी है, इन चारों के बग़ैर अल्लाह ताला की तमाम अस्मा व सिफात पर ईमान लाना और उनके ज़ाहिरी माना पर उनको महमूल करना, इसका नाम है तौहीद अस्मा व सिफात। मोहतरम नाज़रीन, अब आज के इस एपिसोड का जो आखिरी सवाल है हमारा, वो ये है कि हम जब किसी को दावत दें इस्लाम की, तो हम सबसे पहले किस चीज़ की दावत दें, दावत दीन देने का, दावत इस्लामी का सबसे सही तरीका क्या है? तो याद रखें कि जो तरीका कुरान और हदीस से साबित है दावत तबलीग का, वो ये है कि हम अपनी तबलीग और अपनी दावत का आगाज़ तौहीद से करेंगे, हम अपनी दावत का आगाज़ अकीदे की इस्लाह से करेंगे, और यही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा रहा है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाह तआला को जब यमन की तरफ भेजा, तो आपने क्या फ़रमाया? सही बुखारी की 1458 और सही मुस्लिम की 19 नंबर की हदीस से आपने फ़रमाया, फल यकुन अव्वल मा तदउहुम इलैही इबादतुल्लाह, पहली चीज़ जिसकी तुम्हें दावत देना है उन लोगों को, वो क्या है? अल्लाह की तौहीद है। तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले तौहीद का हुक्म दिया, तो अब
अगर कहीं तौहीद में गड़बड़ी है, तौहीद में कमी है, तो हम पहले नमाज की तरफ दावत नहीं देंगे, पहले हम तौहीद की तरफ दावत देंगे। यही नबी का तरीक़ा है, यही सहाबा का तरीक़ा है। अगर हम डर जाएं कि भाई लोग नाराज़ हो जाएंगे, लोग बुरा मान जाएंगे, तो ये नाराज़गी के डर से हक बात को छिपा लेना और अकीदे पर ज़ोर न देना और तौहीद पर ज़ोर न देना, ये गलत है, याद रखें। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 159 के अंदर फरमाया, इन्नल लज़ीना यक्तुमूना मा अनज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बाद मा बय्यनाहु लिन्नास फिल किताबी उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल्लाइनून। बेशक वो लोग जो हमारी नाजिल की गई रोशन आयतों को छुपाते हैं, जो रोशन आयतें और जो हिदायत हमने नाजिल की है उनको छिपाते हैं, मिन बाद मा बय्यनाहु लिन्नास फिल किताब, जबकि हमने किताब के अंदर उन रोशन आयतों को वाज़े तौर पर बयान कर दिया है, उसके बावजूद छिपाते हैं, उलाइका यलअनुहुमुल्लाह, ऐसे लोगों के ऊपर अल्लाह की तरफ से लानत होती है, वयलअनुहुमुल्लाइनून, और दुनिया में भी लानत करने वाले फ़रिश्ते और अहले ईमान और अल्लाह के नबी भी उनके ऊपर लानत करते हैं। तो सूरह बकरा की आयत नंबर 159 से मालूम हुआ कि जहां हमें हक बात मालूम हो वहां पहुंचाना चाहिए, लोगों की नाराज़गी के डर से हक छुपाना ये सही नहीं है। तो मोहतरम नाज़रीन, आज के एपिसोड में हमने बुनियादी बातें क्या सीखी? पहली चीज़ हमने सीखी, अल्लाह ताला ने हमें किस लिए पैदा किया? अल्लाह ताला ने हमें अपनी तौहीद के लिए पैदा किया, और यही तौहीद अल्लाह ताला का सबसे बड़ा हक है हमारे ऊपर, और इसके बदले में अल्लाह के ऊपर हमारा हक ये है कि वो इंशाअल्लाह हमें जन्नत में दाखिल करेगा। दूसरी चीज़ हमने पढ़ी, तौहीद का फ़ायदा क्या है? तौहीद का फ़ायदा ये, अगर कोई सच्चे दिल से तौहीद का इकरार करे और तौहीद पर कायम रहे ज़िंदगी की आखिरी सांस तक, तो इंशाअल्लाह जहन्नम की आग उसके ऊपर हराम है और उसको अल्लाह ताला ज़रूर भी ज़रूर जन्नत में दाखिल करेगा। तौहीद का मतलब हमने जाना कि अल्लाह ताला की ज़ात में, उसकी सिफ़ात में, उसकी रुबूबियत में, उसकी उलूहियत में उसको यकता, बेमिसाल और मुनफरिद मानना। तौहीद रुबूबियत का मतलब हमने जाना कि अल्लाह ताला ही इस कायनात का रब है, खालिक है, मालिक है, पूरी कायनात को चला रहा है। तौहीद उलूहियत का मतलब हमने समझा कि अल्लाह ताला ही इलाह है, और इलाह का मतलब मैंने बताया कि इलाह वो होता है जो हर वक्त और हर जगह लोगों की मुराद को, लोगों की पुकार को सुन सकता है, जो गनी है, सब उसके मोहताज हैं, जो लासानी है, जो लाजवाल है, जिसको कभी फना नहीं है, जिसको कभी जवाल नहीं है, ऐसी ज़ात इलाह है, और ऐसी ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की है। इसी तरीके से हमने तौहीद और अस्मा व सिफ़ात का मतलब समझा कि अल्लाह ताला की जो अस्मा व सिफ़ात कुरान व हदीस में आई हैं उनको बग़ैर किसी तमसील के, बग़ैर किसी तावील के, बग़ैर कैफियत बयान किए हुए और बग़ैर तातील के उनके ज़ाहरी मानों पर उनको लेना और उनका इकरार करना, ये तौहीद अस्मा व सिफ़ात है। और आखिरी चीज़ हम लोगों ने पढ़ी कि इस्लामी दावत का सही तरीक़ा ये है कि हम पहले तौहीद की और अकीदे की इस्लाह की दावत दें। तो मोहतरम नाज़रीन और वो मेरे वो तमाम अज़ीज़ तलबा और तालिबात जिन्होंने इस कोर्स को ज्वाइन किया है, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके ऊपर आज का जो ये एपिसोड है बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। ये जो बातें मैंने बताई हैं, ये इसका जो तजदीद ईमान किताब का जो पहला चैप्टर है तौहीद और उसके मुताल्लिकात, उसका एक तरीके से उसकी समरी कह लीजिए, खुलासा कह लीजिए, मैंने उस पूरे चैप्टर को कवर कर लिया है। आज के इस एपिसोड के बाद इंशाअल्लाह हम दूसरे एपिसोड में मुलाकात करेंगे जिसमें हमारा टॉपिक होगा शिर्क और उसके मुताल्लिकात। शिर्क और उससे रिलेटेड चीज़ें हम इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में बयान करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है रब्बुल आलमीन इस कोर्स को हम सब के हक़ में मुफीद बनाए, हम सबको अपने अकीदे की इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए, सही इस्लामी अकीदे को जानने और सीखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।